अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम RJ45 नेटवर्किंग केबल बनाना सीखेंगे और ये हमारी जो कम्बिनेशन है ये स्ट्रेट होगा, यानी जो वायर्स एक साइड पे लगाई जाएंगी वही कम्बिनेशन दूसरी साइड पे होगा। और वायर का कम्बिनेशन और उसकी डायरेक्शन और उसकी पंचिंग के लिए पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। पहले हम जो बनाई केबल है इसको टेस्ट कर लेते हैं, फिर आपको बनाने का मेथड बताते हैं। सबसे पहले हम इसका टेस्टर लेंगे, उसको ऑन करेंगे। सबसे पहले हम टेस्टर को ऑन करेंगे, ऊपर बटन होता है इसके, और हम ये RJ45 कनेक्टर दोनों पॉइंट में, ये रिमोट और दूसरा दोनों होते हैं, ये सेपरेट भी हो जाते हैं, तो इसमें लगाएंगे। जो स्ट्रेट वायर है जो नॉर्मली यूज़ होती है, तो उसमें ये 1 से लेके 8 तक सारी लाइट्स चलनी चाहिए और एक तरतीब में चलनी चाहिए, तरतीब चेंज नहीं होनी चाहिए। अब हम इसके मेकिंग के प्रोसेस पे आ जाते हैं। सबसे पहले हम वायर्स के ऊपर वाली लेमिनेशन उतारेंगे। मेरे पास सिंपल कटर है, मैं उससे उतार रहा हूँ। जो इसका प्रोफेशनल कटर है आप उससे उतार सकते हैं। उसके बाद इनकी तारों को सेपरेट करेंगे और अपने पोर्टों की मदद से, यानी उंगलियों के अगले हिस्सों की मदद से इनको ऐसे सीधा करेंगे। अपर और डाउन दो डायरेक्शन में हम सीधा कर सकते हैं इसको। सबसे पहले आएगी वाइट ऑरेंज, फिर ऑरेंज आती है, उसके बाद वाइट ग्रीन आती होती है, उसके बाद हम अगली वायर सीधी करते हैं, हमारी ब्लू आएगी। वाइट ग्रीन के बाद हमारी ब्लू वायर आएगी। हम इन सबको इस तरह स्ट्रेट करते हैं। स्ट्रेट करने के बाद हम जो इसका प्लायर है उसके साथ इसको कट करेंगे बैलेंस करके, और इसको इसके थिम्बल के अंदर, या आप कह रहे हैं कनेक्टर के अंदर, उसी तरतीब में इन करेंगे। और जो न्यू पर्सन्स हैं वो इसको बड़ी तरतीब से और एंड से चेक करेंगे कि एंड तक पहुंच गई है नहीं। और कलर कोडिंग बिफोर पंचिंग आप इधर कलर इसका चेक कर सकते हैं कि सेम कलर हो गए हैं या नहीं। उसके बाद हम इसको पंच कर लेंगे पंचर के थ्रू। और यही दूसरी साइड पे भी रिपीट यही सीन करेंगे हम। और ये ही वायर जो है ये नेटवर्किंग के लिए, और दूसरी तरफ CCTV कैमरास के लिए भी यही वायर यूज़ होती है। इसके हम ऊपर एंड पे बूट चढ़ा देंगे इसका। और इन कनेक्टर्स को बाय करने के लिए लिंक दिया गया है, आप उस लिंक के थ्रू बाय भी कर सकते हैं दराज पे हमारी शॉप से।